बिहार के सरकारी स्कूल में मास्टर साहब कैसे मौज करते हैं, इसका वीडियो सामने आया है। मामला जमुई का है। यहाँ क्लास के मेन गेट पर मास्टर साहब बैठकर खर्राटे ले रहे हैं और क्लास में बच्चे बैठे हुए हैं। वहां से जा रहे किसी आदमी ने ये वीडियो बना लिया, जो अब खूब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वहीं कुछ दिन पहले सहरसा से भी एक ऐसा ही वीडियो सामने आया था, जिसमें मास्टर साहब बच्चों से अपने सिर से जू निकलवा रहे थे। इन वीडियो के सामने आने के बाद से बिहार में पढ़ाई व्यवस्था एक बार फिर से सवालों के घेरे में आ गई है। इस पर आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट करके बताइए और देखते रहिए एबीपी लाइव।